Good afternoon, students. Here one list is given here. Okay, so we will find out all the even values from this and save in another list, that is SP. ठीक है, तो हमारे पास दो लिस्ट हैं, one is N, data is here, second list is ST. तो हमने लूप लगाया 4k in n, so n is a list item, here list values. ठीक है, if k, तो k में क्या होगा, पहले 12 आएगा, then 13, then 34, then 56, then 21, then 79, then 98, then 22, then 35, then 38. If that value is divisible by 0, okay, then we will call the push function. तो ये आपके ऊपर है कि ये जो कंडीशन है यहाँ पे लगा लो या पुश फंक्शन में लगा लो, ये आपके ऊपर है. ठीक है, तो हमने यहाँ पे लगा दी. तो अगर आप ये पूरी पूरी कंडीशन यहाँ पे आप ऊपर भी लगा सकते थे कि अपेंड कभी कब करना है अगर वैल्यू इवन है. क्लियर, तो इफ द वैल्यू इज इवन देन वी कॉल पुश फंक्शन, वी आर सेंडिंग द स्टैक जिसमें आपने डाटा ऐड करना है, देन द वैल्यू. ओके, तो वैल्यू ऑफ एस पी विल बी रिसीव बाय एस एंड वैल्यू ऑफ The value will be received by n. तो हमने s में append क्या कर दिया n को, तो हमने insert कर दिया value. So here st is a value is added. ठीक है, तो हमारे पास values में add हो गई. Now in case your program is of pop, ठीक है, तो आप उसके बाद हमने क्या किया, loop को फिर से चलाया. जब तक उसकी वैल्यू ट्रू है लूप चलता रहेगा, और अगर दी लिस्ट इज नॉट एम्प्टी तो हमने क्या करना है, प्रिंट करना है, हमने एलिमेंट को डिलीट कर दिया. क्लियर, और इन केस लिस्ट इज एम्प्टी तो हमने लूप को ब्रेक किया. इससे क्या होगा, फर्स्ट एलिमेंट डिलीट, सेकंड एलिमेंट डिलीट, थर्ड एलिमेंट डिलीट, सारे धीरे धीरे ऑल द एलिमेंट्स विल बी डिलीटेड. क्लियर, so this is a program of your sample question paper. ठीक है, तो आप यहाँ पे एलिमेंट्स जो आपने ऐड करने हैं, अपेंड करने हैं, आप सीधे यहाँ पे मैं थोड़ी सी चेंजेस कर रहा हूँ. तो यहाँ पे आप जरूरी नहीं है कि आप रिसीव करो एलिमेंट्स को, सीधे आप एसटी में भी चेंज कर सकते हैं लाइक दिस. तो इन प्लेस ऑफ सेंडिंग दी your original list, you can append or you can pop the values from ST. Clear? So this is the your program. So is there any doubt here? No, sir. Okay. Next is, in your question paper, there is a another question with choice. So here is, there is a one dictionary in which there is a pair of six students, their name and marks. Okay, to write a program that will सेपरेट यूजर डिफाइंड फंक्शन, वन पुश फंक्शन, उसमें आपने वही एलिमेंट ऐड करने हैं लिस्ट में. फ्रॉम डिक्शनरी टू यू आर गोइंग टू ऐड द एलिमेंट इन लिस्ट, तो हमें कौन सी एलिमेंट ऐड करने हैं, कि पुश द कीज नेम ऑफ ए स्टूडेंट, उसमें आपने ऐड करने हैं स्टूडेंट के नेम डिक्शनरी में से स्टैक में, क्योंकि स्टैक इज अ लिस्ट. ओके, where the corresponding values mark corresponding value means marks is greater than 75. तो उन्हीं student के name add करो जिनके marks 75 से above हैं. और second is pop and display the contents of stack. उसके बाद हमें contents को display भी करना है. तो here is, wait clear, the one dictionary containing the name and marks of six students. Okay, so we also declare one empty
list. And then you can also here ignore the S, you can take here ST. So here is, you start the loop for K in R. So K will take the keys. Okay, keys kaun si hogi? Om, Jay, Bob, Ali, Anu, Tom. So if RK means R Om or R Jay or R Bob or R Ali or R Anu or R Tom. Agar uske marks you have 75 se above hai, then we will call the push function. Okay? Then we will call the push function. So we will send K. K means only the key. So push function mein hamare paas key aa gayi. वो की हमने इसमें ऐड कर दी, लिस्ट में ऐड कर दी. दिस कोडिंग इज लिटिल बिट डिफरेंट इन दिस सॉल्यूशन गिवन बाय सीबीएसई. तो आपने यहाँ पे इस कोडिंग को नोट डाउन करना है. तो अपेंड हो गया वहां पे. तो इस तरीके से जो वैल्यूज अपेंडेशन में आएगी आपके पास, ओम देन बॉब देन अनु एंड देन टॉम. The value will be added, means name will be added in the list. And after that, we are going to delete the element while true. Jab tak aapke paas element mein koi false value nahi aati, element execution will be there. If ST is empty, then agar empty nahi hai, then you delete the element pop. So yahan pe again you can here in place of giving the value, you can ignore this. ठीक है, तो यहाँ पे आप सीधे इसको इग्नोर भी कर सकते हो. आपने जब करोगे तो एस टी डॉट पॉप तो वैल्यू क्या हो जाएगी, डिलीट हो जाएगी. और इन केस आफ्टर दैट एलिमेंट विल बी डिलीटेड, बट इन केस द लिस्ट इज एम्प्टी देन लूप विल बी ब्रेक. तो दिस इज ए सॉल्यूशन ऑफ स्टैक. Okay, students, any doubt in this? No, sir. Okay. With this, we discussed the sample question paper, including the questions of this MySQL and the stack. Okay. Now, next is we are going to start the networking topics. But in networking topic, there is one full-fledged question of 5 marks. ठीक है, तो ये क्वेश्चन पेपर में आने ही आना है. ठीक है, तो ये कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन आई एम गोइंग टू डिस्कस फर्स्ट. ओके, तो क्वेश्चन इज बीएफबी कॉर्पोरेशन हैज सेट अप ए न्यू सेंटर इन नोएडा उत्तर प्रदेश for its office and web-based activities. तो उस कंपनी में 4 ब्लॉक्स हैं बेटा बिल्डिंग्स के, ब्लॉक ए, ब्लॉक बी, ब्लॉक सी, ब्लॉक डी. नाउ डिस्टेंस बिटवीन दीज ब्लॉक्स आर गिवन हियर, नंबर ऑफ कंप्यूटर्स इन ईच ब्लॉक्स आर गिवन हियर. नाउ देयर आर सम क्वेश्चंस. Suggest and draw the cable layout to efficiently connect various blocks of building within the Noida center for connecting digital devices. So, अगर हमने ये सारे ब्लॉक्स आपस में कनेक्ट करने हैं तो हमें किस तरीके से इसकी लेआउट बनानी होगी. तो आई एम गिविंग हियर वन एग्जाम्पल. आपने हमेशा ये जो मैंने आपको अभी बता रहा हूँ वैसे अप्लाई करना है. इट विल बी ऑफ इट कंटेन्स टोटल फोर क्वेश्चंस. ठीक है, 4 मार्क्स क्वेश्चन इज हियर. तो वेरी इजी क्वेश्चन,
ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक आपको वन मिनट, तो बेटा यहाँ पे हमारे पास ब्लॉक्स हैं, टोटल फोर ब्लॉक्स आपके मन, वन मिनट, टोटल फोर ब्लॉक्स आर गिवन, ब्लॉक ए, ब्लॉक बी, ब्लॉक सी, ब्लॉक डी। तो ब्लॉक ए ब्लॉक ए ब्लॉक बी ब्लॉक सी ब्लॉक, तो एज पर योर क्वेश्चन पेपर देयर फोर ब्लॉक्स आर गिवन हियर, आपने इनको आपस में करेक्ट करना है। नाउ अकॉर्डिंग टू दी देयर आर टू वे यू कैन कनेक्ट दीज अकॉर्डिंग टू द लेंथ अकॉर्डिंग टू द डिस्टेंस सो दैट यू नीड मिनिमम कनेक्टिविटी डिस्टेंस, एक तो ये तरीका है। सेकेंड तरीका है दैट इज इजिएस्ट, कि जिस भी ब्लॉक में सबसे ज्यादा कंप्यूटर है आपने बाकी सारे के सारे ब्लॉक्स उसके साथ कनेक्ट कर, क्लियर। तो यहाँ पे हमारे पास ब्लॉक सी में मैक्सिमम नंबर ऑफ कंप्यूटर्स है, तो व्हाट यू विल डू हियर, यू विल हियर इन ब्लॉक सी मैक्सिमम नंबर ऑफ कंप्यूटर्स आर देयर, देन यू विल कनेक्ट ऑल दीज डिफरेंट ब्लॉक्स विद ब्लॉक सी, ए को सी के साथ कनेक्ट कर दिया, बी को सी के साथ कनेक्ट कर दिया, देन डी को बी के साथ, सी के साथ, इज इट क्लियर? यस सर। नहीं सर, सर इसको ये कारण भी है कि ऐसे ही करना है, बिकॉज देर आर टू वे, सेकंड वे इज लिटिल बिट डिफिकल्ट बिकॉज यू विल हैव टू फाइंड आउट द मिनिमम डिस्टेंस, ओके। So this is the easiest one. See the number of maximum number of computers connect with these. All these blocks within the block with having a maximum number of computers. बहुत चलो सर ठीक है। नहीं सर मैं पूछ रहा हूँ सर, हमने इसको ऐसे ही क्यों किया, कोई सर पीछे लॉजिक होगा कारण? लॉजिक ये मैक्सिमम नंबर। हाँ मैं आपको लॉजिक बताता हूँ। तो लॉजिक ये है बेटा, इफ एक नेक्स्ट क्वेश्चन मैं चेक करता हूँ इसमें, इसमें एक क्वेश्चन नहीं है वो मैं पहले डिस्कस करता हूं आपसे। ओके स्टूडेंट्स, टेल मी कि इफ आई विल हैव टू कनेक्ट इंस्टॉल वन सर्वर, तो मेरे कौन से ब्लॉक में सर्वर लगाना चाहिए? इफ आई वांट टू इंस्टॉल वन सर, ब्लॉक सी में। ब्लॉक सी में रीजन ये है, अकॉर्डिंग टू द according to the one rule, this rule is called 80-20 rule, clear? This rule is called 80-20. According to this rule, the data in any network 80% should be local and 20% आउटसाइड दी नेटवर्क। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमारे पास ब्लॉक सी में नंबर ऑफ मैक्सिमम नंबर ऑफ कंप्यूटर्स है, अगर हम उसमें सर्वर लगा देते हैं तो सारे कंप्यूटर ब्लॉक, ऑल ऑफ दीज कंप्यूटर्स आर वेरी नियर, 125 कंप्यूटर्स आर वेरी नियर टू दी सर्वर, सो दैट्स वाई इट मीन्स आउट ऑफ 210 कंप्यूटर्स हमारे पास 125 कंप्यूटर्स को वेरी इट विल रिसीव वेरी फास्ट कनेक्टिविटी, क्लियर। और बाकी के जो जितने कंप्यूटर्स हैं 85 उनको कनेक्टिविटी में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि 10 कंप्यूटर्स 50-60 हो गए, 60 और 25-85, तो हमें जिस भी ब्लॉक में सर्वर हमें वहीं पे इंस्टॉल करना चाहिए जिसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ कंप्यूटर्स हैं। और अगर हमारे पास इसमें अगर हमने इंस्टॉल कर दिया सर्वर, तो हमें जिस ब्लॉक में सर्वर है
बाकी सारे कंप्यूटर वहीं पे बाकी सारे ब्लॉक्स उसी के साथ कनेक्ट करने चाहिए। इस मिनट क्लियर? इज इट क्लियर? Yes, any doubt in this, Dhruv? Yes, sir. Okay, clear concept better? Oh. Okay, next question. Suggest the placement of following devices. रिपीटर एंड हब एंड स्विच। तो हमें हब और स्विच कहाँ पे इंस्टॉल करने चाहिए? इसमें प्रीवियस आंसर इज क्लियर? आंसर क्लियर है सर, वो थोड़े टेक्निकल इश्यू था, वो मैं हो गया क्लियर। आपको क्वेश्चन में क्लियर था, आंसर क्लियर था बेटा? क्यों हां जी, यस सर, यस सर, क्लियर है। यस बेटा, नेक्स्ट इज हमें रिपीटर और हब स्विच हमें कहां पे इंस्टॉल करने चाहिए? बेटा फर्स्ट इज व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रिपीटर? बेटा रिपीटर इज अ स्मॉल डिवाइस दैट एम्पलीफाई द वीक सिग्नल्स। ठीक है, तो अगर हमारे पास डिस्टेंस ज्यादा है और दो कंप्यूटर्स में देयर आर टू और मोर नेटवर्क्स, इन दैट केस द स्ट्रेंथ ऑफ सिग्नल्स विल बी वेरी वीक। इन ऑर्डर टू मेक देम स्ट्रॉन्ग देयर इज अ रिपीटर। एंड हब और स्विच हमें वहां पे चाहिए जहां पे हमें स्टार टोपोलॉजी बनानी है। स्टार टोपोलॉजी का मतलब ये है कि सपोज हियर वी हैव फोर कंप्यूटर्स, 1, 2, 3, 4, 5, or 6। ठीक है, वी वांट टू कनेक्ट दीज कंप्यूटर्स, तो दिस इज कॉल्ड टोपोलॉजी। तो हम चाहते हैं कि ये सारे कंप्यूटर आपस में कनेक्ट हो जाएं, तो देयर इज अ वन स्टार टोपोलॉजी। वो कहती है कि हमारे पास एक छोटा सा डिवाइस होता है जिसको हम कहते हैं स्विच और हब। हब और स्विच, तो आप क्या करो, सारे के सारे कंप्यूटर्स उस हब या स्विच के साथ कनेक्ट कर दो। क्लियर? तो क्या हो जाएगा, सारे के सारे कंप्यूटर्स नेटवर्किंग में आ जाएंगे। तो क्वेश्चन इज अकॉर्डिंग टू योर क्वेश्चन पेपर कि हमें रिपीटर कहाँ पे लगाना चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, रिपीटर हमारे पास मोस्ट प्लेस पे लगाना चाहिए जहां पे डिस्टेंस 100 मीटर से ज्यादा हो। तो डिफरेंट बुक्स हैविंग अ डिफरेंट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन, बट वी फॉलो दिस स्मिता अरोड़ा बुक। तो स्मिता अरोड़ा से कि आपके पास कई बुक्स 80 मीटर भी लेती हैं, तो वी आर अज्यूमिंग कि हम ले रहे हैं 100 मीटर। जहां पे भी डिस्टेंस 100 मीटर से ज्यादा है वहां पे हमें रिपीटर इंस्टॉल करना चाहिए। या यहाँ पे बी और सी में ए एंड डी एंड बी एंड डी वी नीड रिपीटर। क्लियर स्टूडेंट्स? सो रिपीटर्स आर रिक्वायर्ड वेयर डिस्टेंस इज मोर देन 100 मीटर। हियर वी नीड रिपीटर इन बी टू सी, वी नीड रिपीटर A to D, we need repeater. B to D, we need repeater. Clear, students? Yes, sir. Okay. Next question. और हब और स्विच हमें हर एक ब्लॉक में चाहिए, because in each block there are number of computers. A block में भी 25 computers हैं, in B block there are 50 computers, in C block there are 125 computers, in block D there are 10 computers. तो a hub and switch is required in all the blocks. तो वो block A में भी लगेंगे जिसमें सारे computer connect हो जाएंगे, block B में भी लगेगा जिसमें सारे computer connect हो जाएंगे, block C में भी हमें hub या switch चाहिए जिसमें सारे computer connect हो जाएंगे, और block D में भी हमें hub और switch चाहिए सारे computer connect हो जाएंगे। So clear बेटा? Answer is clear? Yes sir. Kitesh?
Now, next question is, which kind of network PAN, LAN, WAN will be formed if the Noida office is connected with the head of Mumbai? Beta, if networking is in the same building, okay, then there is a LAN. If it is in with different buildings, we need MAN, metropolitan area network. If networking is between your personal devices like laptop and mobile phone, we need a PAN. But if connectivity, then here we want to connect two more computers that are far away from you, from each other. For example, one computer in Jalandhar, another computer in Chandigarh. So there is a big distance. So in that case, the type of network will be wide area network. So here, Noida, here one office, and its head office is in Mumbai. So distance is there, two cities are there. So we need the kind of network is WAN, wide area network. Manvia, clear? Okay. Yes, sir. Okay. Next question is, the fast and very effective wireless transmission medium should prefer to be used to connect the head office at Mumbai with its center at Noida. Because sabse fast effective communication hai wireless mein, that is satellite. Okay, but it is expensive. Clear? So here we need the satellite communication. So this is a just like an introduction, what type of questions you will get in your paper. So ye hamare paas ek example ban gayi ki aapke paas is tarike se paper mein questions aa rahe hain. Theek hai? Same type of questions. If we go to the CBSE website and last year papers. Here is last year papers from CBSE website. So I'm going to solve the question paper of 2017. Only the networking question. Okay, students, one head office in Chennai, Mumbai. Then there is a branch office in Chennai. It has three buildings, admin block, training block, account block. So distance is given here. And then there are number of computers. Now tell me the most appropriate block to house the server in Chennai office. अगर हमने चेन्नई ऑफिस में सर्वर इंस्टॉल करना है तो हमें कहां पे सर्वर इंस्टॉल करना चाहिए? यस, सर सर पहले वाले ब्लॉग में, हाँ सर, जिसमें सर जिसमें सबसे ज्यादा पीसी होंगे उसमें सर्वर इंस्टॉल करेंगे. यस, दैट इज ट्रेनिंग ब्लॉक. क्लियर बेटा? So in training block, we must install the server. Reason is, here maximum number of computers are near to each other. So near about 150 computers, sir. So we follow. Sir? Yes, sir. Sir, agar
अगर किसी में सर पीसी सेम हो, दोनों ब्लॉक्स में अगर किसी में सेम हो फिर इट इज योर चॉइस, इनमें से कोई भी एक ले लो, ठीक ओके सर। है। नेक्स्ट इज कि बेस्ट मीडियम वायर मीडियम एंड ड्रॉ ए केबल कनेक्टिविटी टू कनेक्ट वेरियस ब्लॉक्स विद इन द चेन्नई। चेन्नई में हमें आपस में कनेक्ट करना है, तो हमें कैसे कनेक्ट करना चाहिए? तो बेटा मैंने आपको बताया था भाई कि जिस भी ब्लॉक के साथ मैक्सिमम नंबर ऑफ कंप्यूटर्स हैं उसके साथ सारे कनेक्ट कर दो। तो ट्रेनिंग एडमिन ब्लॉक को ट्रेनिंग ब्लॉक के साथ, अकाउंट ब्लॉक को ट्रेनिंग ब्लॉक के साथ। क्लियर? सर हाँ जी सर, सर इसका भी सर इसका सेकंड मेथड भी एक बार ही करा ही दो सर, यस अगर बेटा, इट इज जस्ट, किसी में यस बेटा अभी जस्ट स्टार्टिंग। सेम लिखे हो पीसी मेथड से करना पड़ेगा। यस बेटा आई विल डू बेटा, आई मैं करवाऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट इज जी सर, तो बेस्ट बेटा वायर मीडिया कौन सा होता है? देयर आर थ्री टाइप ऑफ वायर, ट्विस्टेड पेयर, ऑप्टिकल फाइबर एंड देयर इज ए कॉक्सियल केबल। इनमें से ऑप्टिकल फाइबर या फाइबर ऑप्टिक इज बेस्ट बिकॉज स्पीड इज वेरी फास्ट, बिकॉज इट वर्क ऑन वन मटीरियल दैट इज अ ग्लास मटीरियल, लाइट लाइट की शेप में आपका डाटा ट्रेवल करता है। तो यहाँ पे बेस्ट वायर मीडिया इज ऑप्टिकल फाइबर। क्लियर? नेक्स्ट इज विच डिवाइस और सॉफ्टवेयर एंड इट्स प्लेसमेंट वुड बी प्रोवाइड फॉर सिक्योरिटी ऑफ इंटायर नेटवर्क। बेटा किसी भी नेटवर्क को अगर हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी है तो हमारे पास एक डिवाइस, यू कैन से इट इज ए हार्डवेयर और यू कैन से इट इज ए सॉफ्टवेयर और बोथ, इट इज कॉल्ड फर्मवेयर, ठीक है। तो फर्मवेयर वी विल डिस्कस दीज थिंग्स इन डिटेल, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच डिवाइस एंड प्रोटोकॉल दैट विल बी नीडेड टू प्रोवाइड वायरलेस इंटरनेट एक्सेस टू ऑल स्मार्ट स्मार्टफोन एंड लैपटॉप यूजर इन ए चेन्नई ऑफिस। तो अगर हमने इसको वायरलेस कनेक्टिविटी करनी है तो देयर इज अ वैप स्पीयर, ठीक है। तो बेटा ये दिस थिंग दिस आर क्वेश्चंस, उसका मैंने आपको जस्ट एक फॉर्मेट आई हैव डिस्कस्ड, ठीक है। तो इस तरीके से पेपर में क्वेश्चंस आएंगे। नाउ this means one question in your sample paper, out of the following which is fastest wired and wireless medium of the transmission। beta agar hum wire ki baat karte hain, there is a infrared coaxial cable, optical fiber, microwave and ethernet cable। to isme se jo sabse fast jo connectivity hai that is optical fiber, clear? तो रेस्ट ऑफ योर द मीडियम्स आर लिटिल बिट स्लो। क्लियर? तो नाउ आई एम गोइंग टू डिस्कस द नेटवर्किंग इन डिटेल। तो फर्स्ट ऑफ ऑल योर सिलेबस, नेटवर्किंग सिलेबस, ओके स्टूडेंट्स, इन नेटवर्किंग वी विल डिस्कस द फॉलोइंग टॉपिक्स, इंट्रोडक्शन टू नेटवर्क, इवोल्यूशन ऑफ नेटवर्क, आर्पानेट, एनएसएफनेट, इंटरनेट, डेटा कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज, कंसेप्ट ऑफ कम्युनिकेशन, कंपोनेंट ऑफ डेटा कम्युनिकेशन, सेंडर, रिसीवर, मैसेज कम्युनिकेशन, मीडिया प्रोटोकॉल, ठीक है। देन हाउ टू मेजर द स्पीड, there are bandwidth, data transfer rate, IP address, switching technologies, clear? Then we will discuss different communication medias, twisted pair, coaxial cable, fiber optic, wireless communication media, radio wave, microwave and infrared. Then
there is a networking device, modem, ethernet card, RJ45 connector, repeater, hub, switch, router, gateway, Wi-Fi, okay? Then different type of topology, PAN, LAN, MAN and WAN, clear? Then there is a different type of network, then different topology, bus, star and tree, then different protocol, HTTP, FTP, TPP, TPP, SMTP, TCP/IP, POP3, HTTPS, TENNET, VOIP. It's the full form of ASCII paper. Then last topic of your syllabus will be the web services, www, hypertext markup language, extensible markup language, domain name, URL, website, web browser, web service, web hosting. So tomorrow onward, we will do, we will discuss these different terms. Okay. So I'm going to divide my period in two parts. Ek mein main revision work karwaunga aur second mein main aapke paas networking ke topics discuss karunga. Okay, students, I'm going to close the meeting. Time is over. Take care. Bye, better.